एक बार की बात है, बत्तख नदी किनारे तैर रही थी। तभी उसे किनारे पर एक कुत्ता दिखा जो जोर जोर से भौंक रहा था। पास जाकर देखा तो उसकी पूंछ में कांटा चुभा हुआ था। बत्तख ने बिना डरे अपने चोंच से कांटा निकाला और कुत्ते को आराम मिला। कुत्ते ने कहा, तुम मेरी सच्ची दोस्त हो, धन्यवाद। बत्तख मुस्कुराई और दोनों दोस्त बन गए। कुछ दिनों बाद बत्तख जंगल से गुजर रही थी। तभी झाड़ियों में से एक सांप निकल आया। बत्तख डर के मारे कांपने लगी। तभी वही कुत्ता दौड़ता हुआ आया और भौंककर सांप को भगा दिया। बत्तख ने कहा, अगर तुम नहीं आते तो मैं बच नहीं पाती। कुत्ता बोला, दोस्ती का यही मतलब है, मुसीबत में साथ देना। दोनों ने गले मिलकर अपनी दोस्ती को और मजबूत किया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।